कि कुछ लोगों को सूरज के सामने आते ही छींक क्यों आने लगती है। तो देखो, हमारी नाक के पीछे एक नसों का नेटवर्क है जिसको हम ट्राइजेमिनल नर्व कहते हैं। यही नेटवर्क की वजह से जो भी हमारे नाक में आलतू फालतू चीज जाती है वो नर्व ब्रेन को सिग्नल भेजती है और ब्रेन कहता है कि छींको कि वो चीज सारी बाहर निकल जाए। तो उसी नर्व के साइड में से हमारी ऑप्टिक नर्व निकलती है जो ब्रेन को सिग्नल पहुंचाती है कि हमने क्या देखा। तो कुछ लोगों में वो जो ऑप्टिक नर्व है बहुत सेंसिटिव होती है, तो जब भी वो लोग कुछ सूरज को या किसी ब्राइट लाइट को अचानक देखते हैं तो ऑप्टिक नर्व के कुछ सिग्नल उसके जो ट्राइजेमिनल नर्व है उसमें चले जाते हैं और ब्रेन को ऐसा लगता है कि हमारे नाक में कुछ गया है और ब्रेन कहता है कि छींको कि वो सारी चीज बाहर निकल जाए, पर हालांकि वो एक